हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सभी लोगों का, आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग आप फार्मेसी में। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं एक ऐसे मेडिसिन के बारे में जो कि घुटने के ग्रीस को बढ़ाने में। अब आप कहेंगे ये घुटनों का ग्रीस क्या होता है, इसको बढ़ाने के लिए कौन सी दवाइयों का यूज करना है। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी के घुटने में दर्द हो रहा है, घुटने में सूजन हुआ है, आप कहीं पर बैठ रहे हैं, कहीं पर खड़े हो रहे हैं, तो आपके घुटने में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, घुटनों में लालिमा जैसे बना हुआ है, चलने फिरने में दिक्कत हो रहा है, उन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए एक ऐसे मेडिसिन के बारे में आप लोगों को यहाँ पर पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। वो मेडिसिन क्या है, उसका क्या नाम है, किस कंपनी का है, कैसे खाना है, कैसे नहीं खाना है, उनके साइड इफेक्ट क्या है, हर एक बात पूरा डिटेल बताऊंगा। आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान से वीडियो को पूरा देखना। अगर किसी को कुछ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं इस मेडिसिन के बारे में। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग ऑफ फार्मेसी के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल और केवल मेडिकल स्टूडेंट के नॉलेज को इंक्रीज करने के लिए, स्टडी पर्पज के लिए। तो कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। सबसे पहले हम बात यह करेंगे कि अगर किसी के घुटने में ग्रीस खत्म हो गया है तब उनमें क्या क्या लक्षण देखे जाते हैं। लक्षण के बारे में अगर हम बात करें तो घुटनों में दर्द होना, घुटनों में सूजन हो जाना, घुटनों के पास लालिमा हो जाना, चलते समय फिरते समय रगड़ आना पैरों में, उठते बैठते समय पैरों में दर्द होना, घुटनों में दर्द होना, घुटनों से कट कट की आवाज आना, इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं जब पैर के घुटनों के ग्रीस खत्म होने लगते हैं तब। अब इस कंडीशन में इस तरह की चीज़ों को ठीक करने के लिए किस तरह के मेडिसिन का यूज किया जाता है, उस मेडिसिन के बारे में अब आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। दोस्तों, जिस मेडिसिन के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ उस मेडिसिन का नाम है ड्यूरा ज्वाइंट जीएम टैबलेट। अब ये टैबलेट क्या है, इसके क्या नाम है, इसके नाम तो आप लोगों को समझ में आ गया। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन ले लेते हैं हम लोग। देखिए, ये जो ड्यूरा ज्वाइंट जीएम है, ड्यूरा ज्वाइंट जीएम में 3 तरह के साल्ट पाए जाते हैं, जैसे कि ग्लूकोसामाइन, मेथिल सल्फोनिल मीथेन और डायसरीन। तो ये 3 तरह के इसमें दोस्तों जो वो साल्ट पाए जाते हैं। ये बातें हो गई ड्यूरो ज्वाइंट जीएम टैबलेट के बारे में। बेसिक इंफॉर्मेशन इनके यहाँ पर लिखे गए हैं, किसमें ग्लूकोसामाइन है, मेथिल सल्फोनिल मीथेन है और डायसरीन मिला हुआ है। और ये जो मेडिसिन है एबोट कंपनी का मेडिसिन है, जो कि आप इसके ऊपर देखेंगे एकदम साफ साफ यहाँ पर साइड में देखने को आप लोगों को मिल जाएंगे। और इसी तरह से देखा जाए तो इस मेडिसिन के बारे में, ड्यूरा ज्वाइंट जीएम के बारे में हम लोगों ने पूरा बेसिक इंफॉर्मेशन तो ले लिया, लेकिन इस मेडिसिन के क्या क्या काम होते हैं उसके बारे में अब हम लोग समझना शुरू करते हैं। दोस्तों, ड्यूरा ज्वाइंट टैबलेट एक ऐसा टैबलेट होता है जिनके बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि ये जोड़ों के दर्द को ठीक करने का काम करते हैं। उसके बाद ऑर्थियोट्राइसिस, मतलब ऑर्थियोसिस का मतलब क्या होता है, जोड़ों के बीच में नरम ऊतक को ये बढ़ाने का काम करते हैं। ये देखिए यहाँ पर भी लिखा गया है, जोड़ों के बीच में जो नरम ऊतक होते हैं उसको बढ़ाने के ये काम करते हैं। और हड्डियों के बीच में जो आपस में रगड़ होता है, जब आप उठते हैं, बैठते हैं, कहीं पर चलते हैं तो यहाँ पर देखते हैं रगड़ होने लगता है, कट कट की आवाज आने लगता है। तो उस तरह की चीजों को भी ये मेडिसिन ठीक करने का काम करते हैं। घुटनों में नर्म ऊतक जो चिकनाई होते हैं उसको ये बढ़ाने का काम करते हैं, जिससे वहां पर पैर को मोड़ रहे हैं, पैर को सीधा कर रहे हैं, मोड़ रहे हैं तो कुट कुट की आवाज आने लगता है, कट कट की आवाज आने लगता है, वो चीज इससे ठीक होता है। और इसी तरह से घुटनों में दर्द हो रहा है, घुटनों में सूजन बना हुआ है, घुटनों में रेडनेस है, लालिमा जैसे बना हुआ है दर्द होने के कारण, उन सारी चीजों को ठीक करने का काम ड्यूरा ज्वाइंट टैबलेट करता है। ये एक प्रकार के सपोर्टिव मेडिसिन होते हैं जो कि घुटनों के दर्द, सूजन, लालिमा, कट कट की आवाज, इन सारी चीजों को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करते हैं। समझ में आ गया। और घुटनों के नर्म ऊतक को ये बढ़ाने का भी काम करते हैं। अगर हम बात करें ये जो ड्यूरा ज्वाइंट जीएम टैबलेट होते हैं, इनके डोज क्या होते हैं, डोज के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये डिपेंड होता है अकॉर्डिंग टू दी पेशेंट कंडीशन। इस मेडिसिन को डिसाइड किया जाता है। एक टैबलेट दिन भर में केवल और केवल एक बार खाया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद। अगर आज आप लोगों ने एक टैबलेट सुबह खाया तो अगले दिन सुबह के टाइम इसको खाना। दोस्तों, इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूं, जिस बुक का नाम है A to Z मेडिसिन बुक। ये दोस्तों जो बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का। ये दोस्तों जो बुक है ये टोटल 499 रुपए का है। ये बुक आप लोगों को व्हाट्सएप पर PDF के फॉर्मेट में दिया जाता है। और अगर आप लोग इस बुक को लेना चाहते हैं, अगर आप मेडिकल के छात्र हैं, प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं, तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाना, आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पर पहुंचेंगे, उसी नंबर पर पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। ये बुक PDF के फॉर्मेट में मिलेगा आप लोगों को। जो लोग लेना चाहते हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से इस मेडिसिन के डोज को डिसाइड किया जाता है पेशेंट के कंडीशन को देखते हुए। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि कभी कभी ये मेडिसिन कुछ लोगों को साइड इफेक्ट भी दिखाता है। अगर ये मेडिसिन ड्यूरा ज्वाइंट जीएम जो है, अगर किसी को ये मेडिसिन साइड इफेक्ट दिखाता है तो उसके अंदर किस तरह के लक्षण दिखाई दे सकते हैं, चलिए उनके बारे में भी हम लोग समझ लेते हैं।
दोस्तों ड्यूराजॉइंट जीएम मेडिसिन जो है, अगर मान लीजिए किसी को ये मेडिसिन साइड इफेक्ट दिखाता है तो उसके अंदर क्या क्या लक्षण देख सकते हैं। अगर ये मेडिसिन किसी को साइड इफेक्ट दिखाता है तो नौजिया का प्रॉब्लम मतलब जी मचलाना, मिचली आना, डायरिया का प्रॉब्लम मतलब दस्त का प्रॉब्लम, बार बार स्टूल पास करने जाना, या फिर कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम, पेट में कब्ज बन जाना, स्टूल एकदम हार्ड हो जाना, पेट साफ नहीं होना, इस तरह की भी समस्याएं हो सकती हैं। या फिर इनडाइजेशन का प्रॉब्लम मतलब डाइजेशन सही से नहीं होगा, खाना सही से नहीं पचेगा, सीने में जलन, हर्ट बर्न जैसे प्रॉब्लम भी दिखाई दे सकते हैं, और यूरिन का कलर चेंज हो जाना। तो अगर मान लीजिए ये ड्यूराजॉइंट टैबलेट, ड्यूराजॉइंट जीएम टैबलेट अगर किसी को भी साइड इफेक्ट दिखाता भी है तो इसी तरह के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। समझ गए आप लोग? तो ये सारी बातें हो गई। अगर किसी के घुटनों में ग्रीस कम हो गया है, घुटनों में दर्द हो रहा है, घुटनों में सूजन बना हुआ है, लालिमा बना हुआ है, आप चलने फिरने में दिक्कत हो रहा है, आप उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, कट कट की आवाज आ रहा है, चलने में, फिरने में, उठने में, बैठने में दिक्कत हो रहा है, वो सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करते हैं ड्यूराजॉइंट जीएम टैबलेट। तो आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को इसके बारे में बहुत सारी बात तो बताई ही हैं, लेकिन एक बात बताना बाकी रह गया है। चलिए उसको भी आप लोगों को मैं बता ही देता हूं कि किस तरह के लोगों को ये मेडिसिन नहीं दिया जाता है। ये बात समझ लेते हैं। इसको उस तरह के लोगों को नहीं दिया जाता है, अगर मान लीजिए किसी के घुटनों में दर्द नहीं हो रहा है, आपको चलने फिरने में नहीं दिक्कत हो रहा है, घुटना एकदम आपका ठीक है, तो उस तरह के लोगों को नहीं दिया जाता है कि बाद में कहीं हमको ऐसा प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए हम खाए जा रहे हैं, खा जा रहे हैं। इसको एडवांस में नहीं खाना है। अगर किसी को इस तरह के लक्षण दिख रहे हैं तो उसी तरह के लोगों को ये मेडिसिन दिया जाता है। तो अगर आप लोगों को ये सारी बात एकदम अच्छे से समझ में आया हो तो आप सभी लोग सीधा सीधा आएंगे कमेंट बॉक्स में और अपना फीडबैक जरूर देंगे कि आज का वीडियो कैसा लगा। समझ में आया हो तो भी एक कमेंट जरूर करना, जिनको नहीं समझ में आया वो भी प्लीज एक कमेंट जरूर करना, जिससे हमें अनुमान लग जाता है इतने लोग देख रहे हैं, इतने लोगों को समझ में आया और इतने लोगों को नहीं समझ में आया। बस आपके एक कमेंट के द्वारा थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, तो उसी मोटिवेशन को बढ़ाने के लिए प्लीज एक कमेंट आप लोग जरूर करना। और हाँ, जो लोग हमसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, वो इंस्टाग्राम में जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम में जुड़ने के लिए सिंपली सपोर्टिंग आप फार्मेसी जो चैनल का पूरा नाम है सर्च करना, चैनल मिल जाएगा, आप जुड़ सकते हैं, वहां पर आपकी मर्जी है। वैसे आज का वीडियो यहीं पर होता है कंप्लीट। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल।